السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون محترم صدر اجلاس ذی وقار علماء کرام اسلامی دینی اور ملی بھائیوں نوجوان دوستوں اور ساتھیوں پردہ نشین خواتین ملت اسلامیہ میری ماں اور بہنوں میں سب سے پہلے اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں جس نے ہمیں اور آپ کو دین کی خدمت اسلام کی خدمت اور عقیدہ توحید اور اس کی نشر و اشاعت کی یہ توفیق عطا فرمائی ہے اور اس کے بعد میں اپنے اس علاقے کے کاندے ولی چار کوپ کے علاقے کے نوجوانوں کا جماعت کے ذمہ داروں کا جامع مسجد اہل حدیث اور مدرسہ اصلاح العلوم کی انتظامیہ کمیٹی کا اور آپ تمام سامعین و حاضرین کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ہمیشہ جماعت کے ساتھ علماء کے ساتھ اور منہج کے ساتھ اور ہم تمام لوگوں کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہتے ہیں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین تمام لوگوں کی مشترکہ کاوشوں کو اور ذمہ داریوں کو قبول فرمائے اور ہم تمام لوگوں کو محبت اور انسانیت کے ساتھ بھائی چارہ کے ساتھ اتحاد و اتفاق کے ساتھ اس منہج حق کی اور دعوت حق کی نشر و اشاعت میں اپنی اپنی کاوشوں اور قربانیوں کو اللہ رب العالمین مزید پیش کرنے کی سعادت اور توفیق عطا فرمائے میرے دینی بھائیوں اور دوستو قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے اس میں اللہ رب العالمین نے دو باتوں کا تذکرہ فرمایا ہے پہلی بات کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کرتے ہوئے یہ ذکر فرمایا ہے کہ ہر قوم میں ہر جماعت میں ایک ایسی ٹیم ہونی چاہیے جو اللہ رب العالمین کے دین کا کتاب و سنت کا صحیح عقیدے کا اور پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے منہج کا آپ کے لائے ہوئے دین کا صحیح علم حاصل کریں تفقہ فی الدین حاصل کریں اور دینی علوم کے اندر وہ مہارت حاصل کریں اور دوسری بات کا ذکر فرمایا وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ کہ جب وہ اپنی قوم کے پاس لوٹ کر کے جائیں تو اپنی قوم کے لوگوں کو ڈرائیں انذار کریں انذار یہ دعوت کا ایک بہت بڑا حصہ ہے دعوت کی ایک بہت بڑی بنیاد ہے دعوت کا ایک بہت بڑا جز ہے اور تفقہ فی الدین
दीन का इल्म हासिल करना, कुरान का और शरीयत का इल्म हासिल करना प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को सीखना, उसे पढ़ना और उसे अपने सीने के अंदर बसाना, ये इंजार और दावत की असल बुनियाद है। गोया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत करीमा के जरिए से हमें और आपको दो बातों का पैगाम अता फरमाया है। पहला पैगाम यह है कि उम्मते मुस्लिमा को अपने दीन के बारे में, अपनी शरीयत के बारे में, कुरान और हदीस के बारे में प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए मनहज के बारे में, आपकी सीरत और आपके किरदार के बारे में इल्म होना चाहिए, जिसे शरीयत का इल्म कहा जाता है, कुरान और सुन्नत का इल्म कहा जाता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबसे पहली वही जो प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की, वो इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक के जरिए से नाजिल की कि पढ़ो उस रब के नाम से जिसने तुम्हें पैदा फरमाया। तालीम हासिल करना, दीन का इल्म हासिल करना और दीन के अंदर बसीरत हासिल करना, ये दरअसल ऐसी बुनियाद है जिसके बगैर ना तो दावत का काम मुकम्मल हो सकता है, ना इंजार का काम मुकम्मल हो सकता है, ना बशारत का काम मुकम्मल हो सकता है, ना तबलीग का काम मुकम्मल हो सकता है और ना इस्लाह उम्मत का काम मुकम्मल हो सकता है। आज की ये कॉन्फ्रेंस जो इस्लाह उम्मत के नाम पर मुनाकिद की गई है, दरअसल इसी बात को बताने के लिए है कि हमें और आपको उम्मत की इस्लाह करने के लिए, उम्मत को सही रास्ता दिखाने के लिए, कौम के लोगों को इस दुनिया के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन से और अल्लाह के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ने के लिए इल्म की जरूरत है, तालीम की जरूरत है, तफक्कुह फिद्दीन की जरूरत है, काल अल्लाह और काल रसूल के सिलसिले में बसीरत की जरूरत है, जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे और आपके ऊपर वाजिब किया है। ये मदारिस इस्लामिया और ये दीनी दरसगाहें और ये तालीमगाहें जो मसाजिद के हुजरों के अंदर चलाई जा रही है, जो अल्लाह और अल्लाह के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को सिखाने के लिए, दीनी तालीम को इन बच्चों तक, इन नौनिहालों तक, कौम के मासूमों तक पहुंचाने के लिए हमारे और आपके दरमियान बनाई जाती है। ये दरअसल रोशनी का वो मीनार है जिनको मजबूत करना, जिनसे जुड़े रहना और जिनको समाज और माशरे के अंदर अपने दीन की नशरो इशात का मरकज बनाना, ये हमारी और आपकी तमाम कौम की मुश्तरका जिम्मेदारी है। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मैं आपसे कहना चाहूंगा, आज जमाना बहुत आगे जा चुका है, टेक्नोलॉजी के मैदान में, साइंस के मैदान में, असरी तालीम के मैदान में और न जाने कौन कौन से नए उलूम के मैदान में, तमाम उलूम के रास्ते मुसलमानों के लिए खुले हुए हैं, तमाम टेक्नोलॉजी के रास्ते मुसलमानों के लिए, हमारे बच्चों के लिए खुले हुए हैं, लेकिन वो बुनियादी तालीम जो कौम की इस्लाह का जरिया है, जो समाज की इस्लाह का जरिया है, जो बच्चों की इस्लाह का जरिया है, हमारी दुनिया को बनाने का जरिया है, हमारी आखिरत को बनाने का जरिया है, वो इन्हीं मस्जिदों के हुजरों से होकर के गुजरता है, इन्हीं दीनी दरसगाहों से होकर के गुजरता है। अगर समाज में एक डॉक्टर, एक इंजीनियर, एक साइंसदान और एक सोशल वर्कर अल्लाह के बारे में नहीं जानता है, अल्लाह की मार्फत नहीं रखता है, वो इस्लाम के फंडामेंटल और बुनियादी बातों को नहीं जानता है, वो इस्लाम के फराइज को नहीं जानता है, अरकान इस्लाम को नहीं जानता है, तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, ये पूरी कौम की बदनसीबी है, हमारी और आपकी तमाम लोगों की बदनसीबी है, मिल्लत इस्लामिया की बदनसीबी है।
इस कायनात को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो इसी के लिए पैदा किया है कि दुनिया अपनी रफ्तार जमाने के हिसाब से आगे बढ़ाती जाए और उसी के एतबार से दुनिया के लोग दीन को भी सीखते जाए, अल्लाह की मारफत भी हासिल करते जाए, सही अकीदे की तालीम भी हासिल करते जाए। इसलिए इंसान दुनिया के अंदर जितनी बुलंदियों पर पहुंचता है वो बुलंदियां उसे इस कायनात की सच्चाई की तरफ ले जाती है, और कायनात की सच्चाई यह है कि इस कायनात का पैदा करने वाला कोई रब है, इस कायनात को चलाने वाली कोई ताकत है, इस कायनात की तदबीर और इंतजाम करने वाली कोई ऐसी ताकत है जिस पर हमें और आपको ईमान रखना जरूरी है। और यही बात मदारिस के अंदर सिखाई जाती है, यही बात मसाजिद के हुजरों के अंदर सिखाई जाती है, यही बात दीनी तालीम और दीनी तालीम के इन मराकिज में और इन किलों के अंदर सिखाई जाती है। तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, तफक्कुह फिद्दीन और दीनी तालीम के अंदर बसीरत, उसकी मारफत, ये हमारे और आपके लिए जरूरी है। आप अगर अपने बच्चों को असरी तालीम से जोड़ते हैं तो उन्हें दीनी तालीम से भी जोड़िए। आप अगर अपने बच्चों को दुनिया की तरक्की से जोड़ना चाहते हैं तो उनकी आखिरत को बनाने के लिए और उनकी आखिरत को सजाने और संवारने के लिए मसाजिद से और मदारिस से भी जोड़िए। और दूसरी बुनियाद दावत इल्लाह, दावत इल्लाह का फरीजा, ये पूरी मिल्लत इस्लामिया का मुश्तरका फरीजा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मिल्लत इस्लामिया को कौम के तमाम लोगों को इस बात का जिम्मेदार बनाया है। हर आदमी अपनी जगह पर जिम्मेदार है, अपने घर के अंदर मसूल है, अपने समाज में मसूल है, अपने माशरे में मसूल है, अपनी मिल्लत में, अपनी उम्मत के अंदर मसूल है। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, इस्लाह उम्मत कॉन्फ्रेंस का यही पैगाम है कि हम बेदार हो जाएं। हमारे दरमियान जो इख्तलाफात हैं, हमारे दरमियान जो दूरियां हैं, सीनों के अंदर जो नफरत है, मुसलमान जो मसलकों के अंदर बटे हुए हैं, कौमों के अंदर बटे हुए हैं, जात और बिरादरियों के अंदर बटे हुए हैं, हमारे दरमियान जहां जहां भी झगड़े और इख्तलाफात है उनको बालाए ताक रखते हुए अल्लाह के दीन को, अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए और प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत को, सही अकीदे और मनाज को समाज के अंदर फैलाने के लिए एकजुट हो जाएं, मुत्तहिद हो जाएं। जमाना हमारे और आपके इंतजार में है और हम और आप हमेशा दीन के एतबार से, समाजी एतबार से, उम्मत की इस्लाह के एतबार से और अपनी ताकत और तवानाइयों के एतबार से टुकड़े टुकड़े में बढ़ते जा रहे हैं। मसलकों का झगड़ा एक तरफ है, कौमों का, बिरादरियों का झगड़ा एक तरफ है, समाजी बंदिशों का झगड़ा एक तरफ है, न जाने कितने झगड़े और इख्तलाफात है। इस्लाह उम्मत का ये पैगाम है कि अल्लाह के दीन की दावत को अल्लाह के बंदों तक पहुंचाने के लिए समाजी और माशरती एतबार से हमें और आपको अल्लाह के दीन से जुड़ना होगा। वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीया, और एक अल्लाह की रस्सी को, अल्लाह की किताब को, अल्लाह के दीन को, सही अकीदे और मनहज को मिल करके मजबूती के साथ थामना होगा, तब जाकर के दावत इल्लाह का काम हम और आप अंजाम दे सकते हैं। प्यारे नबी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस राह में कितनी मुश्किलात उठाई और कितनी परेशानियां उठाई उसका हम और आप अंदाजा कर सकते हैं, और उसका अंदाजा करने के बाद हम और आप इसी रास्ते पर अपने आप को चलाने के लिए अपने आप को आमादा और तैयार कर सकते हैं। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मैं आपसे यही बात कहना चाहूंगा कि इस्लाह उम्मत के लिए हमें और आपको तालीम के मैदान में आना होगा, हमें और आपको तफक्कुह फिद्दीन के मैदान में आना, आगे आना होगा, और हमें और आपको समाजी और माशरती बंदिशों से बाहर निकल करके अपने आप को इस्लाम के लिए, सही अकीदा के लिए, दावत हक के लिए तैयार करना होगा,
और एक एक फर्द को अपनी अपनी जिम्मेदारियों को अपनी अपनी जगह पर अंजाम देना होगा। नौजवान बच्चे भी अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दे, हमारे बुजुर्ग हजरात भी अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दे, माएं और बहनें और औरतें भी अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दे। एक एक आदमी अगर दीन के लिए खड़ा हो जाए और तैयार हो जाए तो अल्लाह की कसम है प्यारे नबी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये दीन अल्लाह के बंदों तक पहुंच कर रहेगा। और दीन की ये रोशनी, कलमे की ये रोशनी, अकीदे की ये रोशनी, किताब व सुन्नत की ये रोशनी पूरे समाज को मुनव्वर और मुजल्ला कर देगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को मोहब्बत के साथ, भाईचारा के साथ और इंसानियत के साथ समाज में जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को इस बात की सआदत अता फरमा कि हम अल्लाह के दीन के लिए इकट्ठा हो जाए, कलमे की सरबुलंदी के लिए इकट्ठा हो जाए और अपने इख्तलाफात को भुला करके दीन की दावत को अल्लाह के बंदों तक पहुंचाने के लिए और इल्मे शरीयत को काल अल्लाह और काल रसूल को अल्लाह के बंदों तक पहुंचाने के लिए इकट्ठा हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस प्रोग्राम को कामयाबी से हम करार फरमाए। हमारे उलमाए किराम जो दूर दराज से तशरीफ लाए हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके सफर को आसान बनाए और उनकी मेहनतों को अल्लाह रब्बुल आलमीन शरफ कबूलियत अता फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।